अस्सलाम वालेकुम गाइस, वेलकम टू द अनदर वीडियो। आज मैं बात करने वाला हूँ सुजुकी GS 150 SC 2022 मॉडल के बारे में। बहुत सारे मैसेजेस, बहुत सारे मुझे ईमेल्स आए और लोगों ने पूछा कि 22 मॉडल कब आ रहा है 150 SC का, प्लीज़ हमें ज़रूर बताएं। तो आज कंप्लीट अपडेट, कंप्लीट इन्फॉर्मेशन जो मैंने शोरूम से इकट्ठी की आप लोगों के साथ शेयर करने जा रहा हूँ। तो सबसे पहले तो आप लोगों को बता जाऊँ कि GS 150 SC 2022 के अंदर फ़िलहाल तक जो इन्फॉर्मेशन है उसके मुताबिक यही मॉडल चलने वाला है। अगर नया मॉडल लॉन्च हुआ तो वो 2023 के लगभग, यानी कि 2023 के करीब लॉन्च होगा, या फिर जो है वो 23 में ही लॉन्च होगा। उससे पहले फ़िलहाल 2023 में जो है 23 से पहले या फिर 2022 के अंदर मिड में या अभी 1-2 मंथ्स के अंदर कोई चांस नहीं है इस मॉडल के लॉन्च होने का। अब मैंने आप लोगों को यहाँ पे कन्फर्मली इस हवाले से अपडेट कर दिया है। तो बात करेंगे इस बाइक को लेकर। अब उन हज़रात के लिए ये वीडियो कम्प्लीटली यहाँ पे मैं बना रहा हूँ जो इस बाइक के हवाले से काफ़ी ज़्यादा परेशान है कि इस बाइक को लें ना लें और कौन सी बाइक की तरफ जाएं। तो सारी की सारी अपडेट, सारी की सारी इन्फॉर्मेशन आपको इस वीडियो में मिलने वाली है। इस वीडियो को देखने के बाद आप लोगों को बिल्कुल क्लियरली पता लग जाएगा कि आपको इस बाइक को लेना है या किन लोगों को इस बाइक को लेना है। और फाइनल में आप लोगों के लिए एक बड़ी अच्छी टिप भी है, तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा और चैनल पे पहली दफ़ा आए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। मैं आपका दोस्त सैयद मोहम्मद एक और वीडियो के साथ हाजिर हूँ। तो गाइज सबसे पहले इसकी प्राइस की बात कर लेते हैं। 2,32,000 रुपये, यानी कि 2,32,000 इस वक्त की इसकी जो लेटेस्ट प्राइस है वो हो चुकी है। इस बाइक का डिज़ाइन देख सकते हैं, बहुत ही पुरकशिश डिज़ाइन है इसका और पर्सनली मुझे भी बहुत ज़्यादा पसंद है। ब्लैक कलर में इसके ग्राफिक्स जो ब्लू और वाइट के कम्बिनेशन के साथ आते हैं बहुत ही अमेजिंग है। और पर्सनली तौर पे मुझे काफ़ी ज़्यादा ब्लैक कलर के ग्राफिक्स पसंद है एज़ कम्पेयर टू रेड कलर। आप लोगों को ये ग्राफिक्स और ये कलर कैसा लगता है नीचे मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। इंजन साइड से बात करें, 4 स्ट्रोक सिंगल सिलेंडर ओवरहेड कैम का यहाँ पे इंजन लगाया गया है जिसमें बैलेंसर शिफ्ट इंस्टॉल्ड है, यानी कि वाइब्रेशन का कोई मसला नहीं होगा। उसके साथ 9/2/1 की कंप्रेशन रेशो आपको मिल जाती है। 150 सीसी ये बाइक है। फ्रंट पे आपको डिस्क ब्रेक की ऑप्शन दी गई है और यहाँ पर जो है अलॉय रिम लगाए गए हैं जो कि स्टार शेप के अलॉय रिम इंस्टॉल किए गए हैं। इस बाइक की जो हॉर्स पावर है आपको बता दूँ 13.8 की हॉर्स पावर प्रोड्यूस करती है जो कि 8500 RPM पे है। और जो टॉर्क प्रोड्यूस करती है वो 13.4 नैनोमीटर की करती है जो कि 6000 RPM पे है। फ्रंट की लाइट देख सकते हैं, बहुत अमेजिंग राउंड शेप में है और ये बहुत सारे लोगों की फेवरेट होती है, मेरी भी पर्सनल फेवरेट है। उसके साथ साथ इंडिकेटर भी काफ़ी स्टाइलिश हैं, स्पेशली इस बाइक के इंडिकेटर मुझे बहुत ज़्यादा अच्छे लगते हैं। इस बाइक के अंदर आपको 5 गियर की ऑप्शन मिल जाती है और ये सेल्फ स्टार्ट के साथ आती है। ना सिर्फ किक स्टार्ट बल्कि सेल्फ स्टार्ट जैसी ऑप्शंस भी आपको इस बाइक में अवेलेबल है। रेयर साइड का जो इसका टायर है वो 2.75/18 इंच के स्टार शेप के अलॉय रिम इंस्टॉल्ड हैं और फ्रंट टायर के ऊपर जो टायर्स हैं जो कि आपको 3/18 का मिलता है और जिसके अंदर भी आपको यहाँ पे स्टार शेप के ही अलॉय रिम मिल जाते हैं। उसके साथ साथ जो इसकी बैक लाइट है आप देख सकते हैं, काफ़ी अच्छी बैक लाइट है। उसका बैक लाइट का डिज़ाइन भी काफ़ी डिफरेंट है बाकी मार्केट में आने वाली तमाम बाइक से। और यहाँ पर जो आपको रेयर साइड पे कोई डिस्क ब्रेक नहीं मिलती लेकिन फ्रंट साइड पे मिलती है। इसकी जो व्हील बेस है वो 1280 की मिल जाती है। इस बाइक के अंदर जो आपको बोर मिलता है 57 का और स्ट्रोक मिलता है 56.8 का। इस बाइक की अगर आप लेंथ की बात करें तो 1890, वेट 785 और हाइट 1120 की है। इस बाइक में एक साइड पे आपको स्पीडोमीटर, दूसरी साइड पे RPM मीटर की ऑप्शन है। इसमें ट्रिप मीटर की ऑप्शन भी आपको मिल जाती है। बाकी इसमें डिजिटल कोई भी ऑप्शंस अवेलेबल नहीं है। उम्मीद कर सकते हैं कि नए मॉडल के अंदर अगर लॉन्च किया गया इस साल या नेक्स्ट ईयर तो उसके अंदर आपको कुछ डिजिटल ऑप्शंस प्रोवाइड की जाए। राइट असेंबली में आपको वही लाइटिंग्स वगैरह की और सेल्फ स्टार्ट का बटन है, जबकि लेफ़्ट असेंबली में आपको हाई बीम, लो बीम की ऑप्शंस अवेलेबल हैं और हॉर्न की ऑप्शन भी आपको मिल जाती है। उसके साथ साथ बात करूँ मज़ीद इस बाइक को लेकर, जिसमें हमारे पास यहाँ पे जो टॉप स्पीड ये बाइक देती है आपको 100 से लेकर 110 के दरमियान ये आपको टॉप स्पीड देने की सलाहियत रखती है। इसकी टॉप स्पीड को लेकर थोड़ा सा लोगों को एतराज़ ज़रूर है कि ये ज़्यादा मैक्सिमम टॉप स्पीड नहीं देती, क्योंकि इसके मुकाबले में CG125 जो है वो ज़्यादा अच्छी आपको टॉप स्पीड देने की सलाहियत रखती है। लेकिन ये बाइक भी आपको ठीक ठाक टॉप स्पीड ज़रूर देती है। इसके अंदर जो सबसे मेन चीज़ है कि बाइक 100 के ऊपर भी जाएगी तो वाइब्रेट नहीं करेगी, ये इसका काफ़ी प्लस पॉइंट है। तो उसके साथ साथ यहाँ पे बात करें इसकी सस्पेंशन को लेकर,
फ्रंट और रेयर साइड की सस्पेंशन बहुत ही ज़बरदस्त इंस्टॉल की गई है इसके अंदर। फ्रंट पे टेलीस्कोपिक की है जो कि कॉइल के साथ आती है और ऑयल डंप के साथ आती है, और रेयर साइड पे स्विंग आर्म की दी गई है। इसकी जो शॉक्स है वो काफ़ी ज़बरदस्त है और काफ़ी पावरफुल भी है, यानी कि आप बासानी 2 से 3 बंदे भी अगर बाइक पे बैठे हुए हैं तो कोई भी मसला नहीं होगा। लॉन्ग रूट पे भी आप बासानी इस बाइक को लेके जा सकते हैं। बड़ा ही अच्छा एक्सपीरियंस आपको मिलने वाला है। अब बात करते हैं कुछ मेजर पॉइंट्स को लेकर। सबसे पहले तो कंफर्ट के हवाले से बात कर लेता हूँ। हाईली कंफर्टेबल बाइक है ये, आप लोगों को रिकमेंड करूँगा मैं बिल्कुल। अगर आप कंफर्टेबल बाइक देख रहे हैं तो GD 110S के बाद जो बाइक है वो सुजुकी GS 150 SC है। बहुत ही ज़बरदस्त, बहुत ही कंफर्टेबल, नो वाइब्रेशन, सीट्स बहुत अच्छी हैं इसकी, ज़बरदस्त स्मूथ सीट्स हैं और कंफर्टेबल सीट्स आपको मिलती हैं। फ्लैट सीट्स दी गई हैं आपको। फैमिली के लिए भी एक ज़बरदस्त ऑप्शन है। फैमिली जो बैठी होगी अगर पीछे आपके तो वो बिल्कुल भी अगली फील नहीं होगा। जैसे आपको YBR वगैरह YBR हो गया, YBR 125G हो गया, उनके अंदर काफ़ी ज़्यादा अगली लगती है अगर आप फैमिली वगैरह के साथ उसको यूज़ कर रहे हैं। तो ये एक ज़बरदस्त ऑप्शन है, फ्लैट सीट्स हैं आपको और फैमिली के लिए एक ज़बरदस्त ऑप्शन आपके लिए आती है। उसके साथ साथ राइड और हैंडलिंग की बात करें, इसकी राइड बहुत स्मूथ है, उसके साथ हैंडलिंग भी इसकी काफ़ी ज़बरदस्त है। और शॉक्स का मैं आपको बता चुका हूँ, पावरफुल होने की वजह से जो राइड है वो काफ़ी ज़्यादा स्मूथ भी रहती है और आपको जो रोड की ग्रिप है वो भी बहुत अच्छी मिलती है। साथ साथ इस बाइक की जो पिकअप है वो भी बड़ी डिसेंट मिल जाती है आपको। इसके जो कंपटीटर हैं मार्केट में, जिसमें आपके पास YB 125Z है, DX है उसका मॉडल, YBR है, YBR 125G मॉडल है, CB 150F है और 125 SC है। तो ये सारे के सारे इसके मार्केट में कंपटीटर हैं, लेकिन मैं प्योरली आपको अपनी पर्सनल सजेशन दे रहा हूँ। ये इन सब से बाहर है और सबसे ज़्यादा खूबसूरत भी है और सबसे ज़्यादा हाई परफॉर्मिंग बाइक भी है। टॉप स्पीड को छोड़कर बाकी सब चीज़ें इसमें बहुत ही ज़बरदस्त है। एवरेज डिसेंट, परफॉर्मेंस डिसेंट, सीट्स बड़ी कंफर्टेबल और रोड ग्रिप बहुत अच्छी है इस बाइक की। उसके साथ साथ बिल्ड क्वालिटी की बात करता हूँ, बिल्ड क्वालिटी भी इसकी इंतहाई ज़बरदस्त है। सुजुकी के बारे में तो वैसे ही मशहूर है कि इनकी बिल्ड क्वालिटी जो है वो नंबर 1 की है। यही वजह कि इनकी थोड़ी सी जो पार्ट्स वगैरह हैं वो आपको महंगे मिलते हैं, लेकिन बिल्ड क्वालिटी में इनका कोई भी कंपैरिजन नहीं है। एवरेज भी इसकी बहुत अच्छी है। 150 सीसी होने के बावजूद यहाँ पर 40 to 45 आपको इजीली एवरेज दे देगी। नई जो मॉडल है वो आपको आसानी से इतनी एवरेज दे देगा। हाँ, अगर आप मॉडल की बाइक की केयर नहीं करते तो फिर आपको एवरेज कम देखने को मिल सकती है, लेकिन अगर आप प्रॉपर मेंटेनेंस रखते हैं तो 40 to 45 ईजिली मिल जाएगा, जो मेरे ख्याल में 125 सीसी कैटेगरी में आपको मिलती है। और वो ये बाइक आपको 150 सीसी कैटेगरी की बाइक प्रोवाइड कर रही है। रीसेल पॉइंट ऑफ व्यू से भी अब ये मार्केट में काफ़ी ज़्यादा वर्थ बना चुकी है, इजीली सेलेबल है, मार्केट की जान है ये बाइक भी। एक चीज़ है कि इस बाइक के अंदर जो सबसे बड़ा इशू फेस करने को मिलता है आप लोगों को, वो पार्ट्स का मिलता है। इसकी अगर फ्रंट की हेडलाइट या कोई भी पार्ट्स ब्रेक हो जाता है तो वो आपको बहुत ही ज़्यादा एक्सपेंसिव पड़ जाता है एज़ कम्पेयर टू अगर आप यामाहा की बाइक्स लेते हैं या 125 CG का लेते हैं, यानी कि होंडा की बाइक्स लेते हैं या यामाहा की लेते हैं। दोनों के मुकाबले में जो इसके पार्ट्स हैं वो डबल कॉस्ट करते हैं, तो पार्ट्स के मामले में आप लोगों को इशू ज़रूर फेस करना पड़ सकता है। अदरवाइज़ दिस इज़ अ बेस्ट बाइक। लास्ट में जो आप लोगों के लिए स्पेशल टिप है, ये उन हजरात के लिए है जो टूरिंग करना बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं, टूरिज़्म को बहुत ज़्यादा फॉलोअप करते हैं, टूरिज़्म करना पसंद करते हैं, पहाड़ी इलाकों में जाना पसंद करते हैं। उनके लिए ये एक ज़बरदस्त ऑप्शन है। मैं कहूँगा कि इससे बेहतर ऑप्शन पाकिस्तानी मार्केट में आपको नहीं मिलेगी। अगर आप बहुत ही ज़्यादा एडवांस और बहुत ही ज़्यादा कॉस्टली बाइक्स लेते हैं तो वो एक अलग कैटेगरी में आ जाती है, लेकिन इस कैटेगरी की बाइक्स के अंदर दिस इज़ द बेस्ट ऑप्शन फॉर टूरिंग। आप इसमें छोटी मोटी मॉडिफिकेशंस कराएं, जो ज़रूरी मॉडिफिकेशन होती हैं वो इसमें इंस्टॉल करवाएं और उसके बाद इसको टूरिंग पे ले जाएं। मैं कहता हूं कि ज़बरदस्त ऑप्शन है आप लोगों के लिए। फाइनली मैं आप लोगों को बिल्कुल ये रिकमेंड करूंगा। मेरे ख्याल में प्राइस में भी थोड़ी सी ओवर प्राइस ज़रूर हो चुकी है, अदरवाइज दिस इज़ अ बेस्ट बाइक। लास्ट में आपको साउंड सुनवाता हूँ और नीचे कमेंट बॉक्स में आप अपना फीडबैक ज़रूर दीजिएगा।